केंद्र की बीजेपी सरकार ने एयरपोर्ट बेच दिए, सी पोर्ट बेच दिए, LIC बेच दी, भेल बेच दी, रेल बेच दी, सब कुछ बेच दिया और कह रहे हैं एक एक बेचने में स्कैंडल है, स्कैंडल है। हर चीज जो बेची इन्होंने सब कुछ बेच दिया। पंजाब के अंदर गंगा उल्टी बह रही है। एक पावर प्लांट था प्राइवेट सेक्टर में, 6,000 करोड़ रुपए का प्राइवेट वालों का पावर प्लांट था, उनसे चल नहीं रहा था, सरकार ने उसको 1100 करोड़ रुपए में खरीद लिया। हम चला के दिखाएंगे, हम चला के दिखाएंगे।